सब्सक्राइब कीजिए यूपी ताज़ा न्यूज़ चैनल को और घंटी को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले आप तक खबरें पहुंच जाएं। क्या अचीवमेंट किया है मुगलसराय डिवीज़न ने और किस तरह से देखते हैं आप इसको? मुगलसराय डिवीज़न के लिए 1 अगस्त एक ऐतिहासिक दिन के रूप में हमेशा दर्ज रहेगा, जिस दिन हम लोगों ने अपनी मेल एक्सप्रेस और पैसेंजर ट्रेन्स की पंक्चुअलिटी में कीर्तिमान स्थापित किया। हमने करीब 95% मेल एक्सप्रेस ट्रेन की पंक्चुअलिटी हासिल की और पैसेंजर ट्रेन्स की हमने 86% पंक्चुअलिटी हासिल की। ओवरऑल ये करीब 91% पंक्चुअलिटी रही। ये तीनों ही फिगर्स अपने आप में रिकॉर्ड हैं। ये पंक्चुअलिटी के साथ हम भारतीय रेल में आज 7वें स्थान पर रहे, जो हमने इससे पहले कभी सिंगल फिगर में कभी अचीव नहीं किया था। और जो बड़ी डिवीज़न्स हैं, जो बिजी डिवीज़न्स हैं, जहां 125 गाड़ियों से ऊपर मेल एक्सप्रेस ट्रेनें चलती हैं पर डे, उनमें भारतीय रेल में मुगलसराय मंडल ने पहला स्थान प्राप्त किया है। जिस तरीके की कंडीशंस में हम यहाँ काम करते हैं, जहाँ पर हम ईस्टर्न यूपी और बिहार को कैटर फॉर करते हैं, इतनी गुड्स ट्रेन चलाते हैं और वो भी इस बरसात के सीज़न में जहाँ फेलियर्स की संभावना भी ज़्यादा रहती है, ये अचीवमेंट एक अपने आप में एक स्पेशल स्थान रखता है। और इसके लिए मैं न सिर्फ रेलवे के अधिकारियों को, रेलवे के कर्मचारियों को, बट इस एरिया की सारी जनता को भी श्रेय दूंगा, जिन्होंने इस सहयोग से इस कीर्तिमान को बनाने में अपना योगदान। रन ओवर केसेस आते हैं अक्सर, तो इससे बचने के लिए कौन सी ड्राइव चला रहे हैं, क्या प्लानिंग है आपकी? इससे बचने के लिए हम लोगों ने एक पूरी मैपिंग की है रन ओवर केसेस की, कि डिवीज़न में किस एरिया में कहाँ रन ओवर केसेस ज़्यादा होते हैं। जो एरिया हम लोगों ने आइडेंटिफाई किए हैं, वहाँ पर जो विलेजेस हैं एडजॉइनिंग एरियाज़ में, जैसे अब डिवीज़न में तो टोटल 1000 से ऊपर हमारे ट्रैक के आजू बाजू में गाँव रहते हैं, बट जिन जगहों में हम आइडेंटिफाई करते रहते हैं कि कहाँ पर रन ओवर केसेस होने की संभावना ज़्यादा है या ज़्यादा हो रहे हैं, उन जगहों के आसपास जो गांव हैं, वहाँ पर जाके हम गांव के प्रधानों के साथ, गांव के और जो संभ्रांत लोग हैं, गांव की जो लोग रहने वाले हैं, उनके साथ एक मीटिंग करते हैं, उनके अंदर एक अवेयरनेस लाने की कोशिश करते हैं और ख़ास तौर से उनको ये कहते हैं कि आप किसी भी हालत में, किसी भी वजह से आप ट्रैक के पास ना जाएं। और अपने बच्चों को, जो आजकल के बच्चों की थोड़ी आदत होती है कि वो लोग कान में एक ईयरफोन लगा के चलते हैं, उनको भी वो लोग समझाएं, हम लोग भी समझाते हैं कि वो इसका इस्तेमाल कम से कम ट्रैक के आसपास ना करें। मुझे पूरा विश्वास है कि इससे रन ओवर केसेस में गिरावट आएगी। क्या कुछ एवरेज नंबर होंगे मंथली जो रिकॉर्ड उपलब्ध होंगे आपके पास? ये पिछले कुछ दिनों में शायद बरसात के ज़्यादा होने की वजह से या और क्या कारण हो सकता है, ये कुछ बड़े हैं। बरसात में थोड़ा कई बार पानी बरस रहा होता है तो विजिबिलिटी भी ख़राब रहती है, प्लस थोड़ा धुंधलका रहता है तो सुबह रोशनी भी थोड़ा देर से होती है, शायद इस वजह से या और कोई वजह भी हो सकती है। कुछ केसेस में बढ़ोतरी आई है, जिसी के लिए ही हम लोगों ने ड्राइव चलाने की कोशिश की है। अभी करीब 20 से 25 केसेस तक 1 महीने में नोट किए गए हैं। हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि इनमें जैसे भी संभव हो कमी लाई जाए। म्यूजियम को लेकर किस तरह रेलवे 170 साल पुरानी एक और ज़रूर कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें अर्जित की होती हैं जो एक धरोहर के रूप में हम रखना और देखना पसंद करते हैं। इसी पहल के साथ मुगलसराय मंडल ने 2 काम करने का ठाना। एक तो हम लोगों ने एक छोटा इंजन, जो स्टीम इंजन होता है, उसको लाने के लिए यहाँ पर हम लोग ले आए ऑलरेडी, और उसको हम स्टेशन पे स्थापित करेंगे। जो आपने बाकी स्टेशनों में भी देखा होगा, कई जगह एक छोटा इंजन बाहर रहता है। और इसके अलावा एक पुराना हेरिटेज म्यूज़ियम भी हम करना चाहते हैं यहाँ पर एस्टेब्लिश डिवीज़न में, जिसमें कि हमारे जो स्टेशंस की पुरानी चीज़ें हैं, कुछ हमारी पुरानी वेइंग मशीन है, पुराने तरीके के सिग्नल्स हैं, पुराने तरीके के वाटर हाइड्रेंट्स हैं, जो आजकल यूज़ नहीं होते, लेकिन एक अपने आप में एक विरासत के तौर पर हमारे पास में है। हम उनको संजो कर रखना चाहते हैं ताकि आगे आने वाली पीढ़ियाँ उसे देखें और अपने भूत को देखकर गर्व महसूस करें। थैंक यू। दूसरा, एक आउटर में जो सिक्योरिटी की समस्या होती है, उसको लेकर के क्या नए प्रयोग किए जा रहे हैं? आउटर में सिक्योरिटी मतलब ये स्टेशन आज की डेट में काफ़ी पोरस है, बहुत जगह से एंट्रीज़ हैं, लोग आ जाते हैं। इसको चेक करने के लिए, इसको बंद करने के लिए और सिक्योरिटी परसेप्शन, क्योंकि मुगलसराय बड़ा यार्ड है,
और इसमें सिक्योरिटी थ्रेट भी कभी कभी एक्सपेक्टेड रहती है। इसके लिए इसको पूरी तरह से सील करने के लिए एक योजना बनाई गई है, जिसमें कुछ 12 किलोमीटर के करीब बाउंड्री वॉल कंस्ट्रक्शन का वर्क सैंक्शन किया गया है, जिसे शीघ्र ही शुरू किया जाएगा। बड़ा काम है, थोड़ा समय लगेगा। स्वच्छता को लेकर भी लगातार सवाल उठते रहे स्टेशन से। ये स्वच्छता में जैसा शायद आपने भी देखा होगा कि हमारे डिवीज़न के सभी स्टेशनों में और कॉलोनीज़ में, ऑफिसेज़ में काफ़ी स्वच्छता में बढ़ोतरी हुई है। और स्टेशन पर जो हमारा दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन स्टेशन है, वहाँ का भी एक नया कॉन्ट्रैक्ट अब किया जा रहा है, जो कि टेंडर ओपन हो गया है। तो मुझे लगता है मैकेनाइजेशन लेवल बढ़ेगा, आदमी पे डिपेंडेंस कम होगा, मशीनों पे डिपेंडेंस ज़्यादा होगा, स्वच्छता में भी। सब्सक्राइब कीजिए यूपी ताज़ा न्यूज़ चैनल को और घंटी को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले आप तक खबरें पहुंच जाएं।